हेलो एंड वेलकम एवरीवन, मैं हूं ऋषभ, आपका एक्सेल दोस्त excelsuperstar.org से। एंड आज मैं नहीं, हमारे गेस्ट बात करेंगे। वी हैव अ वेरी वेरी स्पेशल गेस्ट ऑन आवर शो टुडे, प्रणव। एंड लेट मी टेल यू समथिंग अबाउट हिम, ही इज अ सीए। हाउएवर, इनको तीनों लेवल्स पे रैंक मिले हैं एंड डिस्पाइट बीइंग सो गुड इन द फाइनेंस एंड अकाउंटिंग एंड टैक्सेशन पार्ट ऑफ द थिंग्स, ये ऑटोमेशन पे फोकस कर रहे हैं। एंड आज इनसे हम काफी सारे सवाल पूछेंगे कि हाउ डू आई स्टार्ट विद ऑटोमेशन, इन फैक्ट ऑटोमेशन है क्या, और एक नॉर्मल हम जैसे जो अकाउंट्स फाइनेंस पे इतने सारे डेटा के साथ खेलते हैं, हम जब ऑफिस जाएं तो हमारे दिमाग में ये बात कैसे स्ट्राइक करे कि हम ये काम ऑटोमेट कैसे करें। तो प्रणव, वेलकम टू द शो। एंड हमारे दर्शक बहुत उत्साहित हैं जानने के लिए कि आपकी तरह वो भी कम से कम कोडिंग नॉलेज के साथ कैसे स्टार्ट करें ऑटोमेशन में, क्योंकि डर बहुत लगता है लोगों को कि कोडिंग है कैसे सीखेंगे, हमने पढ़ाई तो बहुत कर ली, अब वापस पढ़ना पड़ेगा। तो ओवर टू यू प्रणव, अपने बारे में थोड़ा बताएं और प्लीज शेयर अ लॉट ऑफ डेमोज इन दिस कॉल टुडे, ताकि हम सब आपके साथ सीख सकें। ओवर टू यू। श्योर, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू ऋषभ, थैंक यू अ लॉट फॉर इनवाइटिंग मी। सो यस, अ बिट ऑफ माय बैकग्राउंड एंड अ बिट ऑफ इंट्रो। सो Yeah, I am Pranav Pratik Tulsiyan. I qualified CA in November 2018. And yes, I have got all in the first rank in CACPT, all in the first rank in CIPCC, and all in the fifth rank in CA finals. So yes, currently I have been working since last 2 years. I have been very much dragged, excited towards the technology part. And iski ek khas wajah bhi hai, because I used to see that my colleagues, my seniors, all those CAs, jo bhi log the, they are so technically well sound. They have a great base of knowledge which they carry with them, the tax knowledge, the audit, costing, everything. But somehow when I saw them working practically during my articles, if I could feel ki not being so tech savvy and not being able to work with the big data, where really they were lagging behind and they were not being able to do the value addition which they could if they are a bit of tech savvy या वो technology में थोड़ा अपना हाथ को अगर मतलब practice करे तो काफी हद तक client को value add दे सकते हैं। and I think that is what due to which I gained interest in this. and believe me sir, even I am someone जिसको coding सुनके लगता था भाई ये काफी अलग चीज है and हमसे नहीं होगा, but when I made that attempt, just an attempt to try to learn it, and that is when I felt that the power of coding, the power of automation which it has, and the capability it has ki wo CA ki knowledge ko multiply kare so that it can give a lot of value addition to the clients. So that is how it all started. And yes, thanks again for inviting me, and I would love to share a lot of demos with you. Yes, to chaliye start karte hain pehle demo se, matlab kya dikhana chahenge? I'm totally glued. चलो, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं एक बेसिक आइडिया देने के लिए कि ऑटोमेशन होता क्या है। लोग बोलते हैं कि सब रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन इज अ फैंसी टर्म व्हिच यूज, तो बहुत लोगों को लगता है कि रोबोट आएगा वो हमारा काम करेगा, या क्या होने वाला है रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन में। सो लेट मी शेयर माई स्क्रीन एंड आई विल जस्ट गिव यू अ आइडिया ऑफ हाउ ऑटोमेशन लुक्स लाइक। सो यू कैन सी द स्क्रीन ओवर हियर, इट्स अ सिंपल एक्सेल फाइल, ठीक है, देयर इज नो पाइथन, कुछ पाइथन की बात नहीं कर रहे अभी, नॉर्मल हमारा प्योर एक्सेल। This is our favorite Excel that we can see, we can remember, okay, hamara ek tax invoice hai. Okay, so the tax invoice thing, a lot of businesses, they have to do a kind of a billing. To usme aap dekho ki humne ek aisa banaya hai ki jab bhi hum invoice number change karte hain yahan par, to hamara ye automatically change hota hai and it kind of updates the value and all those things. But now if I save you that I have, for example, these 87 invoices and I have to make PDF of those invoices so that I can sign it later on, I can do a digital signature and I can send it to the clients. So agar is cheez ko main automate karna hai, so how, what automation actually means, if someone says okay, automate my billing process, automate my monthly sales bill process, so how it looks like. So I'll just, so I have this file stored somewhere, and I have also a location where my Excel invoice PDF is stored, so that I can give it a location that where I want it to be stored. So ये एक location मैंने choose किया है that where I want all the invoices PDF to be stored. So and okay, this is my Excel file. So now if I just simply press on this button, so something happens, a loop goes through, technically इसको एक loop बोलेंगे, आप एक loop हो रहा है, okay, and some invoices are getting generated. Okay, yeah.
doing anything. There is a program going on at the back end, at the Excel VBS sort of thing, and the invoices are getting generated. Definitely. So any invoice, if you open like 29 number it is, if I open this 29 number, so it is still generating in the back end, but yeah, 29 okay. number generated. Let's see. ओके जब ये प्रोसेस खत्म होगा तो मुझे इनवॉइस ओ वाओ वाओ तो ये इनवॉइस एज इट इज 29 नंबर का आपको जैसे फॉर्मेट में था हो गया एंड यहां पे आप डिजिटल सिग्नेचर लगाओ एंड यू आर वेल ऑफ वाओ ओके अब मुझे ये बताइए मैं अगर सीखना चाहूं ये कैसे करते हैं तो मैं कैसे सीखूं राइट सो दैट इज वेयर वी कम टू द पार्ट ऑफ द हाउ डू वी अप्लाई ऑटोमेशन in our day-to-day life of working. So before talking of how, I really want to focus on why do we think that automation should be done. So ek automation ki jab bhi hum baat karte hai, whenever I say RPA sort of thing, so jo bhi bade businesses hai, for those what I mean is that for them MIS or making their monthly information system is very crucial. They have to make their decisions based on the monthly reports, but now things are so dynamic. Gone are the days of monthly MIS. Now we need a real-time dashboard. We need real-time data. Jab mera sales hua hai, I won't wait for a whole month to see how my sales performed. I need it every day, every hour to save. So that is one way of how do you automate your MIS for the big corporates, if I'm talking. That how do you automate your MIS and how do you automate these things so that you can make better decisions of your business. But more importantly, my focus is for the small businesses, for the MSMEs. So, उनके लिए ऑटोमेशन में क्या है उनके लिए एज यू सी द ह्यूमन रिसोर्स आर नो नाउ द लेबर इज नॉट चीप इंडिया में वो गॉन आर द डेज वेयर वी से दैट द लेबर इज चीप द क्वालिटी मैन पावर इज नॉट चीप सेकंड ह्यूमंस आर प्रोन टू मेकिंग मिस्टेक्स थर्ड ह्यूमंस स्पीड इज लिमिटेड द कैपेबिलिटी इज लिमिटेड सो दैट इज वेयर टू सॉल्व दिस इश्यू वेयर यू हैव एनी बिजनेस प्रोसेस आप कुछ भी काम करते हो अपने ऑफिस में and most probably अपने कंप्यूटर में आई यूज द वर्ड कि अपने कंप्यूटर में कुछ भी काम अगर करते हो एंड उस काम को अगर आप टेक्नोलॉजी की हेल्प से अगर ऑटोमेट करो जस्ट लाइक द सेल्स प्रोसेस विच वी डिड सो इसमें एरर की चांसेस आर निल बिकॉज अगर आपने प्रोग्राम का लॉजिक सही लिखा द आउटपुट विल ऑलवेज बी ओके यू डोंट नीड टू डिपेंड ऑन समवन वो छुट्टी पे है वो आज कहीं पे बीमार है कंप्यूटर इज नेवर ऑन छुट्टी और ऑन बीमार So, ये एक benefit है that why you should do automation for the small, small companies. Got it. In fact, Python के लिए कोई खर्चा नहीं करना मुझे, right? क्योंकि मैं काफी सारे ऐसे ads देखता हूँ internet पे कि ये application आप ले लो, फायदा मिलेगा $5,000 साल के या महीने के आपको ₹2,000 देने पड़ेंगे तो यहाँ कुछ खर्च नहीं करना, right? कुछ खर्च नहीं करना. Python is free today. It will remain free always. क्योंकि There is no owner of Python. Python को एक community ने बनाया है. मतलब 10,000 लोगों ने मिलके Python को develop किया. It's an open source software, we say. So that is why it is free. Cool. And आप Python को use करके अगर बात कर पाओ computer से, आप एक मतलब high-tech app, जिस app के लिए शायद आप आज 10,000-20,000 खर्च कर रहे होंगे, वो app आप खुद बना सकते हो. Wow. और हम बेच भी सकते हैं, right? Definitely. बहुत बढ़िया मैं बहुत इंटरेस्टेड हूँ अभी आप जो भी डेमो दिखाने वाले हो मैं भी चुप बैठूंगा पर मैं काफी सुनना चाहता हूँ देखना चाहता हूँ प्लीज गो अहेड चलो सो सबसे पहले हम एक थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स डेमो है जिसमें हमने ईमेल को ऑटोमेट किया है एंड वो ईमेल के बारे में हम बताएंगे कि हाउ बिकॉज जीमेल कुछ ऐसा है जो हम सब लोग यूज करते हैं राइट तो जीमेल में अगर मैं मेल्स को रीड करना चाहूँ एंड मैं चाहता हूँ कि वो सब मेल्स मेरे एक एक्सेल में स्टोर हो जाए एंड एक्सेल में स्टोर होने के बाद मैं उसमें से जो मेल्स मेरे पर्टिकुलर कंडीशंस को मीट करेगा उस पे ऑटोमेटिकली एक रिप्लाई भी चला जाए तो वो वाला एक छोटा सा हम डेमो दिखाएंगे दैट हाउ वी हैव रिटन दैट इन अ पाइथन कोड थोड़ा बताएंगे ये क्या खोला आपने क्या एप्लीकेशन खोला थोड़ा थोड़ा सा बैकग्राउंड चाहिएगा Yes, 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 definitely. So, यह मैं आया हूँ अपने कोड एडिटर में विजुअल कोड एडिटर एंड रिलैक्स अगर आपको अभी कुछ समझ नहीं आता कि क्या लिखा हुआ है आई मैप पोस्ट लिखा हुआ है सर्च क्वेरी फोल्डर सब लग रहा है कि चाइनीज लैंग्वेज से भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स लग रहा है अगर कोई दिक्कत नहीं है बिकॉज आई कैन फुली अंडरस्टैंड कैसा लगेगा बट वॉट आई वॉन्ट टू रियली शो यू द पावर ऑफ पाइथन जो मैं बोलता हूँ कि पाइथन क्यों करे बिकॉज कस्टमाइजेशन इज द एबिलिटी दैट इट गिव्स यू जो चीज करने के लिए पूरे वर्ल्ड में कोई ऐप नहीं है वो भी आप कर सकते हो तो ऐसा क्या करने वाले हम लेट्स सी तो आज हम इसमें जो हम कोड हमने लिखा है इसमें द कोड विल बेसिकली रन थ्रू माय जीमेल
तो जीमेल को मैंने यहाँ पर एक कांस्टेंट अपना दिया हुआ है, मैंने एक ईमेल यूजर में सेव कर रखा अपना ईमेल को, ये उसको गो थ्रू करेगा। एंड यहाँ मैंने एक सर्च क्वेरी दिया 27 जनवरी 2023 से लेकर 29 जनवरी 2023 के बीच का ईमेल ये सर्च करेगा। आई हैव डन सम एक्सक्लूजन्स कि इन ईमेल्स को वो रीड ना करे, एंड देन वी हैव गिवन दिस रीड ईमेल फंक्शन, जिससे वो ईमेल को रीड करके मेरे को एक एक्सेल के अंदर कन्वर्ट करेगा। एंड एक्सेल का नाम मैंने बोला है ऑल ईमेल्स डॉट XLSX, इसमें फाइल में सेव हो जाए। तो ये तो कोड है, आप आई फुल्ली अंडरस्टैंड आपको अभी अगर नहीं समझ आ रहा तो आई जस्ट वॉन्ट टू गिव अ रन एंड शो यू हाउ इट वर्क्स। तो जैसे मैंने रन किया है, ये कोड ने मेरे ईमेल को कनेक्ट किया है, जो IMAP सर्वर है, जीमेल का सर्वर है, जीमेल का सर्वर से कनेक्ट करके ये रीड कर रहा है। आप देखोगे, देखो इसने रीड करना शुरू कर दिया, वन मेल रेड, टू मेल रेड। तो सिंस ड्यूरेशन छोटा था, तो 14 15 16 मेल इसने रीड किया है। और यहाँ पर आप देखोगे ऑल ईमेल्स यहाँ बन गया, जस्ट अभी ये क्रिएट हुआ है। एंड एक और जो मैंने इसमें डाला था कि अगर ईमेल efficientcorporates.info@gmail.com से आती है, तो आप उसको एक ऑटो रिप्लाई भेजना। एंड ऑटो रिप्लाई में भेजना क्या, या आप मेल में, मैं कोड से हम समझा देता हूँ। अगर a=efficientcorporates.info@gmail.com, अगर यहाँ से ईमेल आती है, कोई भी इनबॉक्स अगर इससे आई भी है, तो आप ऑटो रिप्लाई भेज दो, वी विल गेट बैक टू यू शॉर्टली। एंड जैसे आप यहाँ पे आपने लिखा है, इसने कोड रन किया एंड ऑटो रिप्लाई सेंड हुआ है, आई कैन चेक इट ओवर माई फोन एज वेल। जस्ट एट दिस 9:30 PM जो टाइम विच वी आर, इट हैज ऑल्सो गेव मी अ रिप्लाई, सो आई कैन ऑल्सो, मतलब मेरे फोन में आ भी गया ऑटो रिप्लाई। सो दिस इज काइंड ऑफ अ थिंग, जो हम बोलते हैं ना कि जीमेल में और रिप्लाईज या वो सब चीजें रूल्स वगैरह सेट नहीं होते, आउटलुक में तो होता है, बट इसमें ऑटो रिप्लाई का फीचर नहीं है। बट ये फीचर भी हमने क्रिएट किया है विद द यूज ऑफ पाइथन कोड, राइट? सो दिस इज व्हाट वी से कि ना, कस्टमाइजेशन एबिलिटी इट गिव्स यू। आप कोई भी चीज किसी भी तरीके का, एक रूल बेस्ड रिपीटेटिव काम होना चाहिए। जैसे इट वाज अ रूल बेस्ड काम कि भाई मेरे ईमेल में जाओ और मेरे ईमेल से सारी ईमेल बॉक्स को इस एक्सेल फाइल में लेके आ दो। तो मैं एक्सेल फाइल को भी एक बार ओपन करके दिखा देता हूँ। एक्सेल फाइल यू कैन सी इट हैज जस्ट करंट टाइम एंड इट हैज बीन क्रिएटेड जस्ट नाउ। एंड इस एक्सेल फाइल को आप ओपन करोगे, तो मैंने इसमें जो भी डिटेल्स कैप्चर करने के लिए बोला था कोड में, तो कोड में जो डिटेल्स मेरा था, जैसे सेंडर, रिसीव्ड बॉडी, सीसी सब्जेक्ट, एंड जो मेरा कंटेंट है, सेंडर, रिसीव डेट, सीसी सब्जेक्ट एंड बॉडी। एंड इवन आई कैन शो यू इट इन द कोड एज वेल कि कोड में हमने लिखा है करेक्ट सेंडर चाहिए मेरे को, रिसीव डेट चाहिए मेरे को, सीसी चाहिए, सब्जेक्ट चाहिए एंड बॉडी चाहिए, है ना? तो ये पांच चीजें मेरे को चाहिए। एंड इसने यही पांच चीजें, जो भी इसने ईमेल रीड की थी, ये सब मेरे को दे दिए। तो दिस इज वन थिंग विच आई हैव डन विदाउट इवन एक्सेसिंग माई ईमेल, मतलब जीमेल बिना ओपन किए मैंने ये अपना एक्सेल में लेकर आ गया। एंड मेरे को अगर ये, अगर एक साल का ईमेल चाहिए, तो पूरे साल भर का भी ये मेरे को एक्सेल में लाकर दे सकता है। एंड एक्सक्लूजन हमने डाले दैट आप, है ना, लिंक्डइन वाला, गूगल वाला, नो रिप्लाई वाला करेक्ट मत देना। तो दिस काइंड ऑफ, इतने सारे फीचर्स होते हैं, जैसे मतलब ऐप को देखते हो, बोलते फीचर्स क्या क्या है, बोलते देखो हमारे ऐप पे एक्सक्लूजन डाल सकते हो आप, मेरे ऐप में सर्च कर सकते हो, एक्सेल दे देगा, ऑटो रिप्लाई दे देगा, बट ऑल दीज आर जस्ट कोड्स, है ना? वो कोड आप खुद से भी लिख सकते हो। एंड दैट इज, सो दिस माइट बी अ वेरी कॉम्प्लेक्स एग्जाम्पल फॉर अ वेरी बिगनर, बट यस यस वन स्टार्ट इट, बिकॉज मेरे को भी ऐसा नहीं है, मैं बॉर्न कोडर या मैं काफी सालों से कर रहा हूँ, इट हैज बीन मे बी की प्रॉपर कोडिंग करते, इट हैज जस्ट बीन ओवर अ ईयर। सो That is the level of simplicity Python gives you, and even someone who is so new can easily understand and use such codes. So this was one part of where we say कि ना ही ये read करता है, but read करने के साथ साथ ये आपको auto reply वाली feature भी दे रहा है। तो अब एक दूसरा चीज आता है कि चलो ये तो हमारी mail वाली चीज हो गई, अब एक और demo मैं आपको देता हूँ, because I really like to show कि ये ना क्या क्या capability है Python का। So I'll just give one more demo. So, we all use this emails, मतलब PDFs को मर्ज करना, PDF को स्प्लिट करना, ये सब काम हम करते हैं। एंड वी यूजली रिलाई ऑन सम थर्ड पार्टी एप्स वगैरह में रिलाई करते हैं। तो अभी हम देखने वाले इनफैक्ट हैं, एक प्रॉब्लम है प्रणव कि बहुत सारे कंपनियों में, स्पेशली कंसल्टिंग कंपनी, बिग फोर कंपनीज में, यू आर नॉट अलाउड टू यूज थर्ड पार्टी एप्स सिक्योरिटी रीजंस के कारण. करेक्ट। एंड द कॉन्फिडेंशियलिटी थिंग इज द वन ऑफ अ मेजर ब्रीच दैट कैन हैपन इफ यू आर करेक्ट ऑन थर्ड पार्टी। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा एक डेमो देता हूँ, जहां पर मेरे पास मल्टीपल पीडीएफ फाइल्स है, ठीक है? आई हैव दिस पीडीएफ 1 2 3 4 5 6 दिस मच, ठीक है? यहाँ पर एक छोटा सा आपको टेक्स्ट फाइल दिखेगा, 1 KB का टेक्स्ट फाइल,
छोटी सी 1 किलोबाइट की टेक्स्ट फाइल, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, आपको नहीं समझ आएगा कोई इशू नहीं, चलो तो कुछ लिखा हुआ है इस टेक्स्ट फाइल है, .py, मैंने इसको पाइथन एक्सटेंशन में सेव किया, एंड नाउ इट हैज सडनली बिकम इनटू एन ऐप, द टेक्स्ट फाइल हैज बिकम इनटू एन ऐप। अब मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ, अभी आप देखो आई हैव 26 आइटम्स इन द फोल्डर, पेज 0 से लेकर पेज 24 तक, तो 25 PDF फाइल, आई जस्ट डबल क्लिक ऑन इट, जो एक टेक्स्ट फाइल था साधारण सा 1 किलोबाइट का, उसको मैंने जब रन किया, अब आप देखोगे इसको रन कर एक विंडो अपीयर हुआ, वो गायब हो गया और यहाँ पर एक फाइल दे गया मेरे को, एंड दिस फाइल इज अ मर्ज्ड PDF, एंड ये फाइल देखो जस्ट अभी जनरेट हुआ है, जस्ट बिन जनरेटेड विद दैट छोटू राइट डॉट पी वाई फाइल, एंड यू कैन सी इट्स अ पेज 1 पेज 2, पूरे 25 फाइल इसमें मर्ज हो गए। ओके सो दिस इज दैट इट हैज मतलब डन। तो आप देखो कि छोटा सा टेक्स्ट फाइल है, एंड टेक्स्ट फाइल में कुछ लिखा हुआ था, एंड कुछ ऐसा लिखा हुआ था जिससे हमारा एक काम हो गया मर्जिंग का। नाउ दिस इज जस्ट एग्जांपल कि मैंने PDF मर्ज किया, आई कैन मर्ज PPT, आई कैन मर्ज एक्सेल, आई कैन स्प्लिट एक्सेल, आई कैन स्प्लिट PDF फाइल्स, सो ऑल दिस थिंग्स कैन बी डन। इट इज मतलब यहाँ तक की है कि इट ऑल डिपेंड्स ऑन योर क्रिएटिविटी, आप कितना क्रिएटिवली सोचते हो कि मैं किस काम को ऑटोमेट करूँ, एंड देन वी हैव दिस लिटमस टेस्ट, वो 3 आवर्स, वो आप जैसे ही अप्लाई करोगे डेफिनेटली यू विल गेट कि हाउ विच टाइप ऑफ टास्क विच टू ऑटोमेट। नाउ बेसिक डाउट विच एवरीवन विल हैव कि यार ये कॉम्प्लेक्स चीजें, मेरे को लग रहा है कम से कम भी हमें सीखने में ही 3-4 महीने तो लग जाएंगे। मेरा दिमाग ना वहीं अटका हुआ है अभी भी कि कोड अगर मैं लिखना चाहूं तो लिखूं कैसे। लिखू कैसे, लिखू कैसे? तो एक तो सबसे पहली बात ये है कि बहुत सारे कोड ऐसे ऑलरेडी अवेलेबल होते हैं, है ना, जस्ट लाइक वीबीए में हम बोलते हैं कि वीबीए सीखने के लिए वीबीए कोडिंग जरूरत नहीं है, आप वीबीए को ऑनलाइन सर्च करके भी अपने कोर्स को लिख सकते हो। बट नाउ अगेन वी आर लिविंग इन 2023, एंड 2023 में AI एक नेक्स्ट लेवल तक डेवलप हो गया है, एंड आई बिलीव हमारे व्यूअर्स को चैट जीपीटी का नाम तो उन्होंने सुना होगा, है ना, कि चैट जीपीटी इतना तहलका मचाया हुआ है कि भाई कुछ नया ही चीज आ गया, इट विल ओवरटेक गूगल, इट विल ओवरटेक एवरीबडी। सो चैट जीपीटी से मैंने आज चैट किया, एंड मैंने उससे पूछा, चैट जीपीटी आई नीड हेल्प टू राइट अ पाइथन कोड, उसने बोला ऑफ कोर्स आई वुड बी हैप्पी टू हेल्प यू विद द पाइथन कोड, कैन यू प्लीज स्पेसिफाई व्हाट काइंड ऑफ कोड यू नीड टू हेल्प विद, प्रोवाइड सम डिटेल्स अबाउट द प्रॉब्लम यू आर ट्राइंग टू सॉल्व। इतने अच्छे से इसने पूछा कि आप मेरे को प्लीज बताओ क्या प्रॉब्लम सॉल्व करना है। आई जस्ट गेव दिस स्मॉल कमांड, आई हैव अ मल्टीपल पीडीएफ फाइल्स इन अ फोल्डर, आई वॉन्ट अ पाइथन कोड विच कैन सिंपली एक्सेस द पीडीएफ फाइल्स ऑफ अ डिरेक्टरी इन विच द डॉट पी वाई फाइल इज स्टोर्ड। तो ये डॉट पी वाई फाइल बेसिकली पाइथन फाइल आप लिख सकते हो कि जिसमें वो स्टोर्ड है उसके सारे फाइल्स को वो एक्सेस करे, इट्स अ सिंपल इंग्लिश, एंड शुड कंबाइन ऑल दोज पीडीएफ फाइल इन टू अ सिंगल पीडीएफ पीडीएफ। फाइल तो इसे सिंपल इंग्लिश में हमने लिखा है, ज्यादा कॉम्प्लेक्स कुछ नहीं है, एंड सिंस वी हैव यूज्ड द वर्ड्स लाइक एक्सेस एंड ऑल दिस, दैट इज व्हाई शोइंग इट इज वायलेटिंग योर पॉलिसी, बट इट्स नॉट एन इश्यू, आप पाइथन कोड पूछ सकते हो चैट जीपीटी से, ना कोई उसकी सिक्योरिटी कंसर्न्स नहीं। सो दिस मैंने लिखा, एंड इट गेव मी डायरेक्टली श्योर यू कैन यूज दिस दिस लाइब्रेरी टू कंबाइन ऑल दिस थिंग्स, हियर इज अ सैंपल ऑफ अ कोड, एंड दिस कोड मैंने सिर्फ कॉपी किया है, एंड यहाँ पर मैंने जैसे TXT फाइल मैंने बोला, इसको मैंने ओपन करके कंट्रोल है, मैं इसको डिलीट भी कर दूंगा, मैं सिर्फ मैंने कंट्रोल भी करके पेस्ट किया। ओके आई जस्ट आई एम नॉट चेंज इवन अ सिंगल वर्ड, एंड मैं अगर पीडीएफ फाइल को डिलीट करूं, एंड ओके इट्स ओपन, लेट मी क्लोज, एंड कोड लिखना इज नाउ नोवेयर अ रॉकेट साइंस। ओके तो इसलिए आप कोड उसे चैट जीपीटी से पूछ सकते हो कि भाई कैसे कोड लिखना है, एंड ये डॉट पीडीएफ फाइल बनी है। अगेन इफ आई डबल क्लिक ऑन इट, आई सिंपली डबल क्लिक, वही विंडो ओपन होगा, एंड विल डू समथिंग, इट विल वेट फॉर 2-3 सेकेंड एंड मर्ज पीडीएफ आपके सामने। सो एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं क्या? फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे एक छोटा सा टेक्स्ट फाइल चाहिए जिसमें सारे फाइल्स के नाम आ जाए बस, और ओके अगर डेफिनेटली चैट जीपीटी के थ्रू कर सके वो तो। हम चैट जीपीटी के थ्रू ही करेंगे, बिकॉज इतने जल्दी कोड तो मेरे को भी टाइम लग गया लिखने में। तो चैट करे करे जीपीटी, करे हाय आई नीड हेल्प विद अनदर पाइथन कोड, जस्ट आई एम सेटिंग द कॉन्टेक्स्ट, इट्स नॉट रिक्वायर्ड, करेक्ट बट सेटिंग करेक्ट अनदर पाइथन कोड, आई वॉन्ट द पाइथन कोड शुड रिटर्न और शुड रीड ऑल द फाइल्स इन द डिरेक्टरी उनके नाम बेसिकली कि वो इन 001.pdf है या 002.pdf है। शुड रिटर्न। मैं आपके रिक्वायरमेंट को थोड़ा और बढ़िया बना देता हूँ, मैं बोलता हूँ एक एक्सेल दे दो मेरे को, नाम दे दे, साइज अरे दे दे, वाह, सोने पे एंड सुहागा हो जाएगा, देखते हैं।
विद द नेम ऑफ द फाइल, साइज ऑफ द मतलब आज फाइल। के दिन में अगर किसी को बेसिक नॉलेज है पाइथन का कोड्स के बारे में, तो वो अपना क्वेश्चन को बहुत बेहतरीन तरीके से फ्रेम कर सकता है, और जब कोड निकल के आता है, अगर वो बेसिक नॉलेज है उनके पास, तो समझ सकता है कि हाँ यार ये कोड क्या कर रहा है बैकग्राउंड में, और मुझे इसे कैसे अप्लाई करना है। वो बस एक बेसिक ही चाहिए, जो हम बोलते हैं ना कि ABCD, बस वो ABCD ही चाहिए। ऐसे तो ये खुद लिख के दे देगा ठीक है, इन द सेम डायरेक्टरी। सो आई हैव जस्ट हाँ एक रिटन, बार आप जो भाव थी मैंने उसी को इसमें लिखा है। आई नीड हेल्प द अनदर पाइथन कोड, द पाइथन कोड शुड रीड ऑल द फाइल्स इन द डायरेक्टरी इन विद द पाइथन फाइल इज स्टोर्ड एंड शुड रिटर्न मी एन एक्सेल फाइल विद द नेम ऑफ द फाइल। एक नाम चाहिए मेरे को, द साइज ऑफ द फाइल, जस्ट ताकि उसको थोड़ा मैं जोर दे दूँ, साइज ऑफ द फाइल एंड डेट ऑफ क्रिएशन ऑफ फाइल। ठीक है, वी कुड ओ एड वाह, सो ऑल अदर पैरामीटर्स यू वांट। द नेम ऑफ द एक्सेल फाइल शुड बी फाइल लिस्ट डॉट एक्सेल एस इन द सेम डायरेक्टरी। करेक्ट। लेट्स सी इट्स अ लाइव थिंग वी आर डूइंग, तो ये कैसे होता है। लेट्स सी हाउ चैट जीपीटी रिएक्ट्स टू हाँ दिस। मैंने देखा है कभी कभी चैट जीपीटी थोड़ा स्लो हो जाता है, बिकॉज इतने सारे यूजर्स इतने सारे सवाल एक साथ पूछ रहे हैं। That is, and the way it has gained popularity in last 2 months na, is like I was reading a data somewhere ki Apple took so many years to reach a 1 million users, Facebook took ओह so many, यस यस, it did this in just 5 days, the first million users. So that is the even the power of technology or the power of social media or whatever we have. So it has started writing. It has already been using Pandas, because Pandas is a library that works with Excel and isne कोड, इट इज क्रिएटिंग अ लिस्ट टू स्टोर द इन्फॉर्मेशन। एक लिस्ट उसने बना दिया, लूप थ्रू ऑल द फाइल्स इन द डायरेक्टरी, उस फाइल को सारा लूप कर रहा है। इट इज गेटिंग द साइज ऑफ दैट फाइल विद दिस कमांड, क्रिएशन टाइम ले रहा है एंड नाउ ये अपेंड कर रहा है उस लिस्ट में जो उसने लिस्ट बनाया था ऊपर। तो जोड़ रहा है। जोड़ रहा है एक इस इन अ लूप, तो लूप में कि जितने फाइल से होता होगा एंड यहाँ पे उसने डेटा फ्रेम बनाया एंड डेटा फ्रेम को राइट कर दिया फाइल लिस्ट डॉट XLSX में। हाँ ये जो आपकी नॉलेज है ना, कि आप वो कोड को देख के समझ पा रहे हो, अगर किसी के पास ये नॉलेज आ जाए ना, कोड तो लिखने वाले अब मिल गए हैं। लिखने वाले मिल गए क्योंकि अभी तक क्या होता था, मेरे को भी थोड़ा सा रिसर्च करके कोड लिखना पड़ता था एंड देन कोई को राइट डी थिंग, बट अब लिखने वाला आ गया है। अब आपके सामने मैंने कोड को कॉपी किया, अब मैं क्या करूँ, ये पुरानी मेथड है, मैं अब एक नया टेक्स्ट फाइल बनाता हूँ करेक्ट। है ना, गेट ऑल लिस्ट डॉट, करेक्ट ऑलरेडी है तो इतना, तो ये मैंने फाइल की लिस्ट बनाई। लेट्स सी, बिकॉज़ आई एम इवन नॉट श्योर कि कुछ एरर आएगा क्या आएगा। सो आई एम हाँ, जस्ट ये हर हाँ, और ये एरर को भी डीबग करने के लिए भी आपको उतना बेसिक नॉलेज चाहिए कि कौन से एक छोटी सी सिंटैक्स या पैरामीटर छूट गया है। एंड द इंटरेस्टिंग पार्ट इज दिस सर, कि डीबग की जो एरर आती है ना, आप वो भी चैट जीपीटी से बोल सकते हो, यार एरर आ रहा है, वो उसको भी सही लिख दिया। बात, आई एम जस्ट होपिंग कि अगर एरर आता है आई कुड शो यू दैट। लेट्स सी, ओके आई एम जस्ट राइट। डूइंग, मैं इसको डबल क्लिक कर रहा हूं जैसे मैं करता हूं। अभी आप देखोगे कोई एक्सेल फाइल भी है नहीं, ठीक है ना, वही 24 और ये मर्ज मर्ज ये सब है। तो आई एम जस्ट डबल, इट इज डूइंग समथिंग है ना, कुछ कर रहा है ये, ओके, कीपिंग अभी बंद हो गया। माय फिंगर्स क्रॉस्ड, कुछ आई डॉट तो एक्सेल भी आया है, है। कुछ तो आया, अब देखते हैं ये खुलता है नहीं खुलता है, खुल के क्या आता है इसके अंदर। लेट्स सी, यस करेक्ट, ओके। देखते अब हैं। ओ वाह, आई नेम कैन सी। एंड गिवन मी डेट ऑफ क्रिएशन, नाउ आई कैन सी अ प्रॉब्लम ओवर हियर। तो डेट दिया है ना, टाइम स्टैम्प दे दिया है, इट्स अ टाइम स्टैम्प, बेसिकली आई वांट द डेट। लेट्स आस्क एक्टिविटी, उसी को परेशान करते हैं ना, बोलेंगे द कोड वर्क्स बट द डेट इज बीइंग रिटर्नड, आई कैन से एज अ टाइम स्टैम्प और आई कैन से एज अ इंटीजर है ना, आई कैन से एज अ इंटीजर, इट्स बीइंग रिटर्न। कैन यू तो ये प्लीज जो आपने पुराना सवाल पूछा, उसके कॉन्टेक्स्ट को याद भी रखता है। एकदम राइट, इट इज रिमेम्बरिंग ऑल द ओके वर्क्स ओके, तो हाँ चलो लेट्स सी। ओके कैन यू प्लीज मॉडिफाई द कोड सो दैट द डेट इज इन फॉर्मेट, डेट इज इन फॉर्मेट व्हाट, DDMMYY, दैट इज आवर फेवरेट फॉर्मेट, DDMYY। प्लीज सेव द रिवाइज्ड कोड, I'm just ओके done. It will try to recall what मेरे पहले कहा था। It's sure. Here's the revised code that returns the date in the DDMMYY. And वो अब एक मुझे नया समझ कोड आ रहा है कि इंग्लिश एज अ लैंग्वेज कितना इंपॉर्टेंट बन गया है। AI prompts
एंड द प्रॉम्प्ट्स नीड टू गेट प्रॉम्प्ट्स द प्रॉम्प्ट्स आर वेरी एसेंशियल हियर. तो इसने ऑलरेडी डेट टाइम को कर दिया, आई कैन सेंस दैट ये राइट आंसर देगा बिकॉज यहां पे इसने टाइम स्टैम्प strf व्हिच इज द स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग फॉर द टाइम इज ddmmy वैल्यू ओके एंड आई एम ओके ओके कोड विल वर्क एंड बिकॉज इसने अभी डेट ऑफ क्रिएशन को यहां पर अपेंड किया. डेट ऑफ क्रिएशन जो इसने किया, पहले उसने क्या किया था, पहले उसने क्रिएशन टाइम को डायरेक्टली अपेंड कर दिया था, क्रिएशन टाइम को राइट. अब उसने जैसा क्रिएशन जिस फॉर्मेट में मिला उसको उसी फॉर्मेट में आपको दे दिया था. चेंज किया एंड देन किया दिस कोड इज यूजिंग दिस. करेक्ट. तो अब आपको भी थोड़ा बहुत आइडिया हो गया हाउ टू रीड अ पाइथन कोड. अरे मतलब आई लिटरली मैं पाइथन से डरता हूँ, ठीक है, लेकिन पता नहीं क्यों अभी ये देख के थोड़ा कॉन्फिडेंस बिल्ड हो रहा है कि हाँ थोड़ा बेसिक्स अगर मुझे आ जाए तो मैं कुछ बेसिक्स काम आगे करा सकूं. वाओ. डेफिनेटली डेफिनेटली एंड यही कॉन्फिडेंस सब भी लाना है एंड मोस्ट प्रोबेबली द नॉन कोडर्स के बीच. तो मैं कुछ नहीं देखा, मैं सिर्फ उसको कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ. मैंने वहां से कुछ नहीं देखा, कुछ नहीं चेंज किया, मैंने कॉपी पेस्ट किया एंड इसको वही डॉट पी वाई बना बना दूंगा सो दैट द पाइथन फाइल इसको समझ आए. आई विल डिलीट दिस फाइल और इफ इट विल ओपन नॉट एन इशू बट हाँ ऑन शिफ्ट आई विल डिलीट इट. फाइल को डिलीट राइट. कर. नाउ इट्स जस्ट लेट्स डू अ डबल क्लिक. इट्स रनिंग. लेट्स सी व्हाट इट रिटर्न्स. रन हो गया इसका F5. इट हैड गॉट मी दिस फाइल. लेट्स ओपन दिस फाइल. लेट्स होप कि हमारी जो चीज थी वो समझा है चैट जीपीटी ने, उसने हमें काम करके दिया. सो वाओ. ओ सो तेरी एज वंडरफुल. एक्सपेक्टेड है ना, सो एज एक्सपेक्टेड द डेट ऑफ ऑल दिस थिंग्स हैज कम इन अ YYDD फॉर्मेट. सो यस. सो आई थिंक दिस प्रीटी मच शोज द पावर ऑफ लाइक पहले मैं बोलता था कि हाँ भाई कोडिंग का थोड़ा बेसिक आना पड़ेगा. हाँ देखो मुश्किल तो है, यू हैव टू लर्न अ बिट, बट नाउ आई से यू जस्ट नीड टू लर्न द बेसिक. स्टिक टू बेसिक दैट आपको बेसिक आता है एंड पाइथन कोड लिखना इज वेरी इजी. एंड ऋषभ फ्रेंकली स्पीकिंग ट्रूली स्पीकिंग जो मैंने अभी जीमेल वाला आपको दिखाया है ना दैट हाउ टू रीड एंड हाउ टू डू द ऑटो, बाय चैट जीपीटी नॉट इन अ वन गो. ओ डेफिनेटली नॉट इन अ वन गो बट मैंने बिट्स एंड पीसेस में पहले उससे रीड करवाया, फिर उसको बोला यार एक्सक्लूड कैसे करते हैं, फिर उसको बोला यार सर्च क्वेरी कैसे डालते हैं एंड ऑल दिस थिंग्स सिंस आई न्यू बेसिक्स. तो मैंने उसको एडजस्ट किया एक ऊपर नीचे करके. द इंटायर कोड विच इज लाइक टू थ्री मॉड्यूल्स आर रिटन बाय द चैट जीपीटी इटसेल्फ इन इन बिट्स एंड पीसेस. मुझे सो समहाउ आयरन मैन की मूवी याद आ रही है कि वो जार्विस को से बोलता रहता है कि भाई ये कलर लगा दो सूट में, रेंडर कर दो, और उसे सिर्फ दिमाग लगाना पड़ता है टोनी राइट स्टार्क को. एंड दैट इज व्हाट फाइनेंस पीपल शुड डू. दे शुड थिंक कि कहाँ पर हम मतलब काम कहाँ पर सेव करिए क्लाइंट एंड वेयर द फाइनेंशियल लीकेजेस रेवेन्यू लीकेजेस आर हैपनिंग हाउ कैन वी ग्रो. दैट इज वेयर दे शुड थिंक. इट्स नॉट कीप ऑन लाइक मेकिंग दोस स्केड्यूल्स मेकिंग दोस वेरिएंस एनालिसिस मेकिंग दोस डैशबोर्ड्स फॉर ऑल दोस थिंग्स बिकॉज वी हैव सच हम कितना पढ़ते हैं मतलब क्या नहीं पढ़ते हम डायरेक्ट टैक्स जीएसटी. मेरे दिमाग में भी सवालों का बौछार शुरू हो इससे पहले मैं एक दो छोटे छोटे सवाल पूछ लेता हूं. पहला तो पीपल वुड वांट टू डेफिनेटली स्टार्ट कि पाइथन कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे स्टार्ट करना है. तो आपके पास अगर कोई वीडियो होगा तो जरूर शेयर कीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में डालूंगा पहली बात. राइट और दूसरा, आपके पास अगर कोई प्लेलिस्ट है जहां मैं बेसिक्स या कुछ भी ऐसा सीख सकूं जो मेरे काम से रिलेटेड हो, फॉर एग्जांपल पीडीएफ हो गया, एक्सेल फाइल हो गई, या कोई वेबसाइट से डेटा स्क्रेप करने जैसा हो गया कि मैंने कोई मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे गया, वहां टेंडर्स होते हैं, पेज 1, पेज 2, पेज 3, तो ऐसा कुछ भी मटेरियल प्लीज शेयर, आपका चैनल भी शेयर करें. और एक जाते जाते एक सवाल पूछना चाहूंगा कि मान लीजिए मैं पाइथन चैट जीपीटी के थ्रू ही सीखना चाहता हूं. फॉर एग्जाम्पल मुझे नहीं मालूम वो एक लाइन का कोड क्या करता है, ठीक है, तो क्या मैं कुछ ऐसा लिख सकता हूं कि व्हाट डज दिस लाइन ऑफ कोड मीन? डेफिनेटली मैंने तो 40-50 लाइन के कोड उसको दिए हैं एंड मैंने पूछा हाँ, लिटरली टेल मी व्हाट डज दिस कोड डू. आप तो लाइन बोल एक रहे हो छोटा बट सा एग्जाम्पल दिखा सकते हैं. लेट्स ट्राई विद दिस सेम थिंग विद द हाँ हाँ कोड एकदम एकदम एकदम, क्योंकि है ना. कोई अगर मुझे समझा सके कि एक लाइन ऑफ कोड क्या है तो मेरा लॉजिक भी और क्लियर हो जाएगा. राइट अगर मैं इसको ही कॉपी आपने करूं स्क्रीन शेयर नहीं की, एक बार स्क्रीन शेयर कर लीजिएगा. तो हम में से बहुत जने जो आज देख रहे हैं लाइव, मे बी अपने आफ्टर ऑफिस ये वीडियो देख रहे होंगे, तो वन प्रणव की वीडियो को हम डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल देंगे, उन्हें एक्सेस कीजिए. बेसिक्स ऑफ पाइथन कैसे इंस्टॉल करना है. दूसरा, चैट जीपीटी फिलहाल एट यूजर लेवल फ्री है, यू कैन टाइप दिस इन गूगल, फ्री एक्सेस कर सकते हैं, और इसी तरह आप अपने कमांड लिख सकते हैं.
एंड यूज अ कॉम्बिनेशन ऑफ दीज टू टू गेट स्टार्टेड इन पाइथन। तो देखते हैं पाइथन कैसे समझा रहा है हमें और समझाने वाला है यहाँ पर कि सिर्फ ऊपर कोड क्या लिखा करता है। इंटरप्रेट अ ओके, तो आपने पाइथन, क्या लिखा, कैन यू इंटरप्रेट अ पाइथन कोड फॉर मी, और ये रहा कोड आपके सामने। मैंने ओके ओपन ओके कर सो ओके ठीक है। एंड बेसिकली एनी कोड विच यू गेट एनी स्मॉल स्निपेट, तो अब यहाँ पे इसने लिख दिया ओ दिस ऑल द पीडीएफ इन द करंट डायरेक्टरी द कोड डज द फॉलोइंग। तो सो इससे अच्छा ये बेसिक उल्टा भी कर रहा है कि आपने कोड दिया, अभी कोड को समझा रहा है स्टेप बाय स्टेप कि ये पहला स्टेप, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप। वाओ, एंड बहुत विदर ऑफ सारे फॉर्म है जो डॉक्यूमेंट कोड दिख रहा है। आई एम जस्ट अ लिटिल मोर एक्साइटेड, सॉरी फॉर दिस। तो स्टेप 1 to 9 दैट एक्सप्लेन व्हाट डज द कोड डू है ना, इट हैज इमेंस लाइक इमेंस बहुत पॉसिबिलिटी बढ़िया, टू इट एंड इट्स स्टिल इन द डेवलपमेंट स्टेज है ना। इवन आई एम ट्राइंग, मैं भी इससे काफी सारी नई नई चीजें कराता हूँ, जब मेरे को कुछ एरर आता है मैं बोलता हूँ यार इस कोड में ये एरर आ रहा है, व्हाट इज द रीजन फॉर दिस एरर एंड नॉट द कि आप व्हाट इज द रीजन एंड व्हाट इज द लॉजिक कि ये एरर क्यों आता है। सो ऑल दिस थिंग्स इट कैन ब्रेक डाउन इनटू पीसेस एंड इट कैन जस्ट वेरी वेल एक्सप्लेन। जैसे आपने बोला कि क्या मैं चैट जीपीटी से पाइथन सीख सकता हूँ, दिस इज समथिंग आई हैव नॉट ट्राइड बट यस डेफिनेटली यू कैन गो एंड यू कैन आस्क नहीं चैट आपने जीपीटी। दिखाया, अभी जो आपने एग्जांपल दिखाया, ये पूरे कोड को एक्सप्लेन किया जा रहा है, और मैं जो सोच रहा हूँ ये पाइथन क्यों, मैं सीक्वल और आर भी तो सीख सकता हूँ सेम मेथड से। वाह, यू कैन मेक इट राइट अ वीबीए कोड, यू कैन मेक इट राइट अ पावर क्वेरी का डैक्स लैंग्वेज भी मे बी, बिकॉज आई एम नॉट ट्राइड इट बट डेफिनेटली इट कैन डू दैट। सो सुपर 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 प्रणव, आज शाम के लिए बहुत बहुत सारी चीज हो गई एक साथ, एंड पता नहीं आज नींद आएगी कि नहीं आएगी, बट आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू टेस्ट सम ऑफ दिस एंड सी इफ एटलीस्ट सम पार्ट्स ऑफ माई वर्क क्या मैं ऑटोमेट कर सकूं। एंड हमारे दर्शक जो आज देख रहे हैं एक्सेल सुपरस्टार की पूरी एक फैमिली है, आई थिंक आपको एक बहुत बड़ा कॉन्टेक्स्ट मिला होगा, वेदर आप फाइनेंस में हो, अकाउंटिंग में हो, सप्लाई चेन में हो, सेल्स में हो, किसी भी एरिया जहां पे डेटा के साथ खेल रहे हो, टास्क करना चाहते हो कंप्यूटर पे, एंड आपके पास कोई पेड ऐप नहीं है, आपको फ्री में मिल रहा है पाइथन, इंस्टॉल कीजिए। चैट जीपीटी भी एक लेवल तक फ्री है, उसे भी आप यूज कर सकते हैं, दोनों कंबाइन कीजिए और सिर्फ थोड़ा समय दीजिए, एंड लेट्स सी वी कैन ब्रिंग आर स्पेशल स्किल्स इन दिस ईयर 2023। डेफिनेटली आई शेयर माई यस चैनल, आई शेयर माई स्क्रीन यस, एकदम एकदम एंड द खास बात यही है दैट बिकॉज पाइथन सीखने के देर आर लॉट ऑफ रिसोर्सेज इवन अवेलेबल ऑनलाइन, बट वॉट आई थिंक स्पेशली अबाउट अवर एफिशियंट कॉर्पोरेट्स इज दैट वी मेक इट फॉर द नॉन कोडर्स, वी मेक इट फॉर दोज हु आर फाइनेंस प्रोफेशनल्स एंड ऑल दोज हु हैव नेवर सीन कोडिंग बिफोर है ना, तो वो चीज एकदम। आप एंड यस द प्लेलिस्ट विच वी विल बी सेइंग द लिंक एज वेल इज अ 21 वीडियोस प्लेलिस्ट पाइथन ट्यूटोरियल फॉर फन वाओ, एंड बहुत स्मॉल स्मॉल में हमने ना बहुत ज्यादा इसको ऐसा बनाया है कि यू बेसिक जिसको एक्सेल बस आता है, जिसको बेसिक कंप्यूटर का नॉलेज है, इवन दैट कैन व्हाट इज पाइथन हाउ टू इंस्टॉल जुपिटर लैब जुपिटर नोटबुक ऑल दोस थिंग्स। डेफिनेटली आई होप इट विल बी अ तो मैं वेरी आपसे लिंक लेके डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ताकि जो भी ये वीडियो देख रहे हैं सिर्फ उनको डिस्क्रिप्शन में जाना है, ऑब्वियसली आपके चैनल पे जाना है, और ऑब्वियसली एक छोटा सा बटन दिखता है सब्सक्राइब का, वो भी क्लिक कर देना Definitely, sure. है। थैंक्स सो मच प्रणव, एंड आई होप पीपल हु आर वॉचिंग दिस हैव बेनिफिटेड इमेंसली, एंड आई लुक फॉरवर्ड टू मोर इंटरेक्शन विद यू इन द फ्यूचर ऑन नेक्स्ट लेवल। Sure. Thanks, sir. Thanks for inviting. It was a great having you. सेम हियर। Bye everyone, and have a lovely day or night ahead. Thanks.